दोस्तों, क्या आपने चुड़ैल देखी है? मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ना देखी हो, क्योंकि हमारे शहर में जो चुड़ैल घूम रही है वो चुड़ैल किसी यमराज से कम नहीं। क्योंकि जो भी आदमी इस चुड़ैल का कहना नहीं मानता वो उसे मार देती है। और उसने ये साफ साफ कहा था कि जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा अगला नंबर उसका भी हो सकता है। तो वो चुड़ैल कल हमारे घर पर भी आई थी, लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी जो कि मैं बच गया। लेकिन आज सुबह सुबह खबर आई कि हमारे शहर में 5 लोगों की हत्या हुई है, और ये हत्या किसी इंसान ने नहीं बल्कि एक चुड़ैल ने की है। और इसकी पूरी वीडियो का लिंक आपको कमेंट बॉक्स पे मिल जाएगा, वहाँ जाके आप लोग